अस्सलामुअलैकुम भाइयों, क्या हाल है। ये ग्रे स्ट्रक्चर देख रहे हैं, हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, ग्राउंड +4। और ये ग्रे स्ट्रक्चर तैयार है, वो सामने फ्रेम स्ट्रक्चर तैयार है। कॉलम ब्रिक्स मैसनरी के कॉलम बने हुए, इसके अंदर एक अच्छा डिज़ाइन दिया हुआ है। अच्छा लगा मुझे ये बिल्डिंग की एलिवेशन, तो मैंने कहा चलो आपके साथ भी शेयर करो, आप लोगों के साथ। ये जी इसका एलिवेशन है और आप देख सकते हैं बड़ा एक अच्छा एलिवेशन है। और ये कोवर्किंग स्पेस है, इसके अंदर ऑफिसेज़ हैं। ये आपको 3D पैनल के अंदर नज़र आ रही होंगी।